अस्सलामुअलैकुम माय डियर स्टूडेंट्स। आई एम मंजूर लोन। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा टाइपिंग एर्गोनॉमिक्स। लेट्स स्टार्ट। सो एर्गोनॉमिक्स क्या होता है? ये ये वो एफिशिएंसी है, ये वो एफिशिएंसी है जब आप अपने काम की जगह काम करते होंगे, जहाँ पे आप काम करते हैं, किस एफिशिएंटली, किस एक्यूरेसी से, किस कंफर्ट लेवल से आप वहाँ पे काम करते हैं। आज की डेट में हम पढ़ेंगे प्रॉपर एर्गोनॉमिक्स टाइपिंग पोस्चर। क्योंकि हम ITS लेवल की बात करते हैं तो हम यहाँ पे जानेंगे कि हमारा पोस्चर कैसा होना चाहिए जब हम कंप्यूटर पे बैठेंगे। ठीक है। सो जो ही हम कंप्यूटर पे बैठेंगे, आप राइट साइड ये इमेज देख सकते हैं कि हमें अपना जो कीबोर्ड है वो एल्बो से थोड़ा नीचे रखना है। एल्बो एल्बो जो एंगल बनाता होगा, आर्म और एल्बो में जो एंगल बनता है वो 90 टू 110 डिग्रीज होना चाहिए। इससे क्या होगा, ये रिलैक्सेशन देगा आपकी फोर आर्म को और आपके शोल्डर्स को। कीबोर्ड एक फ्लैट डेस्क पे रहना चाहिए। अगर वो जेंटली थोड़ा नेगेटिव टिल्ट में है, यानी आपकी ओर नहीं, आपके अपोजिट जो पोजीशन है उसकी ओर होगा तो बेहतर होगा। आपका जो रिस्ट रहेगा वो आपको स्ट्रेट रखना है। ये जो रिस्ट है ये आपको स्ट्रेट रखना है, ठीक है। और आपके जो फीट हैं, दोनों फीट आप फ्लोर के साथ रखेंगे। अगर आप नहीं पहुंचते हैं तो आप फुट स्टूल या फुट रेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक पिक्चर दिखा रहा हूँ जिसमें आपको प्रॉपर टाइपिंग पोस्चर आपको दिखाई दे रहा है कि हमें क्या किस प्रकार से बैठना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो टॉप ऑफ द स्क्रीन है वो पैरेलल रहना चाहिए आपकी आइज़ को। अगर आपको ये मतलब पैरेलल नहीं आ रहा है तो आप सपोर्ट रख सकते, जैसे इसने बुक्स रखी है सपोर्ट के लिए, ताकि इसने अपनी आइज़ और टॉप ऑफ द स्क्रीन को पैरेलल में रखा है। जो बैक है आपको स्ट्रेट होना चाहिए, ठीक है। बैक आपको अपना स्ट्रेट रखना है। और आपके जो एल्बोज़ का एंगल है ये है 110 डिग्रीज। और रिस्ट जो आपका है ये रहता है स्ट्रेट। और आपके जो फीट है वो दोनों ग्राउंड पे है, रेस्ट कर रहे हैं। और आपको जो एल्बो है ये थाइस पे नहीं गिरना चाहिए, ये आपको खास ख्याल रखना है, ठीक है। ये का मैं सिटिंग पोस्चर बता रहा हूँ यहाँ पे कि आपको किस प्रकार से अपनी चेयर पे बैठना है। आपको इरेक्ट रहना है, ठीक है। आपको ये अपनी जो फीट है वो फ्लोर पे रखने हैं, ठीक है। आपको स्ट्रेट देखना है, ना कि कंप्यूटर की ओर आप झुकेंगे, ठीक है। आपकी जो नीज़ है ये इस लेवल पे रखनी है या ये स्लाइटली लोअर होनी चाहिए आपके हिप्स से, ठीक है। आपके जो शोल्डर्स हैं वो रहने चाहिए रिलैक्स्ड पोजीशन में। दिस वाज अबाउट द सिटिंग पोस्चर कि हम बैठेंगे कैसे चेयर पे। नेक्स्ट जो हमारा रहेगा ये जो फोर आर्म और पाम है ये आपको कीबोर्ड के ही लेवल पे रखने हैं। उससे क्या होगा कि आपका जो रिस्ट है ये आपको स्ट्रेट रहना चाहिए, ठीक है। आपको दोनों हाथ जो है वो अपने कीबोर्ड पे रखने हैं। और आपका जो एल्बो है ये थाइस को टच नहीं करना चाहिए। स्क्रीन और आपकी आइज़ में डिफरेंस एटलीस्ट 80 सेंटीमीटर्स की होनी चाहिए, ठीक है। ये आप देख सकते हैं इस स्क्रीन पे भी आपको किस प्रकार से कंप्यूटर पे बैठना है। अभी के लिए नेक्स्ट जो अब हमारा मो रहेगा, क्योंकि हम टाइपिंग पोस्चर्स पढ़ रहे हैं, टाइपिंग के लिए हम तैयार हो गए तो हमारी अब फिंगर्स की पोजीशन क्या होनी चाहिए। जो फिंगर्स की पोजीशन है हमारी वो आपका जो
लेफ्ट हैंड है और राइट हैंड कॉम्बिनेशन है वो आपको कंप्यूटर कीबोर्ड पे रखना है। कीबोर्ड पे भी जो ASDFGHJKL है होम रो है उसी पे आपको रखना है। जो आपकी लिटिल फिंगर है वो A पे रहेगी, जो आपकी रिंग फिंगर है वो S पे रहेगी, जो आपकी मिडल फिंगर है वो D पे रहेगी, जो आपकी इंडेक्स फिंगर है वो F पे रहेगी। सिमिलरली जो आपके राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर है वो J पे रहेगी, जो आपकी मिडल फिंगर है वो K पे रहेगी, जो आपकी रिंग फिंगर है वो L पे रहेगी और जो आपकी लिटिल फिंगर है वो सेमीकोलन पे रहेगी। जब हमने अपने हाथ्स को इस प्रकार से होम रो पे रखा जिस प्रकार से मैंने आपको बता दिया, और जब आपके थम्स रहेंगे वो दोनों स्पेस बार पे ही रहेंगे। ठीक है। So coming on that home allocation of keys या fingers on home row, जैसे कि मैंने आपको बताया ASDFGH, या आप देख सकते हैं किस प्रकार से आपको अपनी बाएं हाथ की और दाएं हाथ की उंगलियां, चार उंगलियां जो है वो आपने होम रो पे रखनी है। मेक श्योर जो आपकी इंडेक्स फिंगर है वो कीबोर्ड में कम से कम 8 कीज टच करती हैं। 8 कीज हम टच कर सकते हैं इंडेक्स फिंगर से। ठीक है। बाकी फिंगर्स जो हमारी हैं वो 3 या 4 कीज प्रेस करती है। ठीक है। अब जैसे कि आपने होम रो पे रखा, अब आपको टॉप रो लिखना है। टॉप रो जो है यही उंगलियां आप ऊपर की ओर लेकर टॉप रो के जो बटन्स हैं जो कीज़ हैं वो प्रेस कर सकते हैं। जैसे कि आपकी लिटिल फिंगर है वो क्यू को प्रेस करेगी, जो आपकी रिंग फिंगर है वो डब्ल्यू को प्रेस करेगी, जो आपकी मिडल फिंगर है वो ई को ये टाइप करेगी, जो आपकी इंडेक्स फिंगर है वो आर को और टी को टाइप करेगी। सिमिलरली राइट हैंड से अगर हम स्टार्ट करेंगे तो जो इंडेक्स फिंगर है वो यू को टाइप करेगी, जो आपकी इंडेक्स फिंगर है वही यू को टाइप करेगी। जो टॉप रो में है यानी RTYU जो 4 कीज़ हैं ये इंडेक्स फिंगर से ही टाइप होते हैं। फिर मिडल फिंगर आपकी आई टाइप करेगी, फिर रिंग फिंगर आपकी ओ टाइप करेगी और लिटिल फिंगर आपकी जो है वो पी टाइप करेगी। जो ही आप टाइप करेंगे तो मैंने आपको बता दिया, यही जो होम रो पे आपकी जो कीज़ रहेंगे आपको यही फिंगर्स ऊपर लेनी है और कारस्पॉन्डिंग की प्रेस करनी होगी, और देन आपको जल्दी ही फिर से रिटर्न करना है वापस अपने होम स्क्रीन पे। ठीक है। अभी के लिए हमने टॉप रो भी किया यानी QWERT वाला रो। अब हमारा जो बॉटम रो है ZXCVB BNM वो किस प्रकार से हम करेंगे। जैसे कि आप अभी होम स्क्रीन पे हैं, जिस प्रकार से मैंने आपको बता दिया कि आपकी जो लिटिल फिंगर है वो A पे है। ठीक है। और रिंग फिंगर जो है वो S पे है, मिडल फिंगर जो है वो D पे है और इंडेक्स फिंगर F पे है। ठीक है। अभी आप इस पोजीशन में वापस आए। जो आपकी अब जो लिटिल फिंगर रहेगी ये आपको लेफ़्ट साइड की कंट्रोल और शिफ्ट की दबाने में मदद करेगी। ठीक है। और जो आपकी वो रिंग फिंगर रहती है वो Z प्रेस करेगी, और जो आपकी मिडल फिंगर अब रह गई वो X प्रेस करेगी, और इंडेक्स फिंगर C एंड V दोनों कीज़ प्रेस करेगी। अगर राइट हैंड की हम बात करें इंडेक्स फिंगर आपको B और M की में मदद करेगी। ठीक है। और जो आपकी मिडल फिंगर होगी वो M में, और जो कॉमा है वो होगा रिंग फिंगर से, और जो लेफ्ट लिटिल फिंगर है उससे आप फुल स्टॉप प्रेस करेंगे। ठीक है। इससे हमने जो कीज़ के 3 रोज़ यानी टॉप रो भी क्लियर किया, होम रो भी क्लियर किया और बॉटम रो भी क्लियर किया। टॉप रो जो है QWERTY, होम रो जो है ASDFGHJKL, और जो बॉटम रो है ZXCVBNM ये भी हमने क्लियर किया अपनी फिंगर से। अब हमारे पास जो टॉप रो है उससे भी ऊपर हमारे पास जो नंबर्स रहते हैं 1 to 9 और 0 वो किस प्रकार से हमें प्रेस करने हैं। सिमिलरली हमारा फोकस जो रहेगा अगेन हमने अपनी पोजीशन जो लेफ्ट हैंड की 4 फिंगर्स हैं, राइट हैंड की 4 फिंगर्स हैं होम रो पे रखी है ASDFGHJKL। इसमें हम क्या करेंगे अब, जो ही हमारा जो लिटिल फिंगर है वो 1 प्रेस करेगा। ठीक है। इसी तरह जो हमारी रिंग फिंगर रहेगी वो 2, जो हमारी
मिडल फिंगर रहेगी वो 3, जो हमारी इंडेक्स फिंगर रहेगी वो 4 करेगी प्रेस, और इंडेक्स फिंगर 5 भी प्रेस करेगी। सिमिलरली इंडेक्स फिंगर 6, राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर 6, और राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर 7, और राइट हैंड की मिडल फिंगर 8, और राइट हैंड की रिंग फिंगर 9, और राइट हैंड की लिटिल फिंगर 0 प्रेस करेगी। सो इससे हमने पूरा कीबोर्ड जो है वो हमने इस्तेमाल करना सीखा। सो अब जाके आपको क्या करना है कि इसी प्रकार से अपनी फिंगर्स को ट्रेन करना है, ताकि ये कीज़ एट ए गुड स्पीड, यानी एट ए स्पीड विद एक्यूरेसी टाइप करें। बस रूल यही था कि जो जिस प्रकार से आपको अपने फिंगर्स को पोस्चर करना है अपने होम रो पे, और उसी प्रकार से आप किस प्रकार से कर सकते हैं टॉप रो पे और बॉटम रो पे, कैसे आप अपने फिंगर्स इस्तेमाल करोगे। अब प्रैक्टिस की बात है, ताकि आप ब्लाइंड स्पीड में एंटर हो जाओगे विद good accuracy and with good speed. This was all about today's lesson. I wish you all guys thank you. Stay safe, stay home. Thank you.